जंगल के कुछ ऐसे खतरनाक जानवर जिन्हें तुमने टीवी और मूवीज के अंदर देखा ही होगा, पर आज तुम पहली बार उनकी असली आवाज सुनोगे। और आखिरी वाली तो ग्रीन एनाकोंडा की आवाज है जो तुमने अब तक नहीं सुनी। नंबर 1, गेंडे। जंगल में चलते फिरते आर्मी टैंक जिनसे पंगा लेने से शेर की भी फटती है, क्योंकि ये बहुत ही गुस्से वाले और आक्रामक होते हैं। ये रही उनकी आवाज। नंबर 2, जैगुआर। अमेज़न जंगल का दूसरा सबसे खतरनाक जानवर जो पानी में घुस के मगरमच्छों का शिकार करता है, क्योंकि जैगुआर का बाइट फोर्स 1500 PSI का होता है जो मगरमच्छ की खोपड़ी को चकनाचूर कर देता है। ये रही उसकी आवाज।